तो आज बात करेंगे एक बहुत ही ज़्यादा हाइप्ड ईयरबड्स Realme के Air 7। Realme Buds Air 7 काफ़ी ज़्यादा मार्केट में पॉपुलर हैं, 3200 के करीब पड़ते हैं। तो मेरी भी नज़र इन पे पड़ी, मैंने सोचा कि ऑर्डर कर लेते हैं, तो मैंने इन्हें ऑर्डर करा। मैंने ब्लिंकिट से ऑर्डर करा। पहली बार में सब कुछ बढ़िया आया, डब्बा बढ़िया आया, मैंने इनको यूज़ करना शुरू करा। सबसे पहले कनेक्ट करा तो एक क्लियर वॉइस बेस मोड पे आते हैं बाय डिफ़ॉल्ट Realme लिंक ऐप में। तो मैंने इनकी जैसी वॉल्यूम बढ़ाई, मेरे को हल्का हल्का ना डिस्टॉर्शन फील होने लग गया, और जैसे थोड़ी और वॉल्यूम बढ़ाई तो काफ़ी ज़्यादा डिस्टॉर्शन आ गया। मैंने EQ सेटिंग चेंज करी, बैलेंस वगैरह पे इसको करा, सेरेनेड वगैरह पे, डिस्टॉर्शन थोड़ा कम हुआ। बट फिर क्योंकि मैं एक बेस लवर हूँ, मेरे को बेस बहुत पसंद है, एंड Realme के मैंने Air 6 यूज़ करे, उनके ना बेस बहुत अच्छा है। मैंने इसको बेस बूस्ट मोड पे करा एंड बाहर डायनामिक EQ में से लो फ्रीक्वेंसीज थोड़ी सी बढ़ाई, एंड जेन्युइनली इतनी गंदी आवाज़, इतना ज़्यादा डिस्टॉर्शन, इस लेवल की बेकार आवाज़ थी इसके ना कि सुनने लायक भी नहीं थी। जहाँ थोड़ी आवाज़ करते बेस फील होना तो दूर की बात, ऐसे बेस की लिटरल साउंड ठर ठर ऐसी आवाज़ थी बेस की आवाज़। और मैंने Realme के Air 6 यूज़ करे अपने सेम iPhone 14 Pro के अंदर, उनके अंदर कोई इशू, कोई दिक्कत नहीं आई, एंड इनकी आवाज़ बहुत बेकार है। नॉइज़ कैंसलेशन ओके ओके है, मैं बहुत ज़्यादा तगड़ी नहीं कहूँगा, ओके ओके नॉइज़ कैंसलेशन है। डब्बी का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है, ईयरबड्स का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है, बट ऑडियो क्वालिटी में मैं इसको 10 में से 2 देना चाहूँगा। वोकल्स और इंस्ट्रूमेंट सेपरेशन की भी अगर हम लोग बात करें, अगर हम इसको सेरेनेड मोड पे कर दें तो वो ख़त्म सी ही है। तुम पैसा लगाने जा रहे हो CMF वालों की तरफ लगा लो, या ओप्पो एनको प्रो प्लस वाले उठा लो 2000 के आसपास, इससे बेटर आवाज़ वो दे देंगे। बेस भी, बेस खाली फटने वाला बेस है, उसके अंदर फील कुछ नहीं होता, थंप कुछ नहीं आता। और जो इंस्ट्रूमेंट सेपरेशन है, वोकल सेपरेशन है, एक एटमॉस्फेयर होता है गाने का, वो भी ऑलमोस्ट लाइक ख़त्म टाइप से है, कुछ तगड़ा उसके अंदर भी नहीं है, एंड वो भी तुम लोगों को बेकार सा ही देखने को मिल जाता है। मैं जेन्युइनली कहूँगा कि इस प्राइस पॉइंट में, इससे सस्ते में भी Realme के T310 की आवाज़ इससे बेटर है। Buds Air 6 ले लो, उनकी आवाज़ इससे बेटर है। Air 7 Pro मैंने टेस्ट नहीं करे, एंड वन प्लस के करें बड्स 4, उन पर जल्दी वीडियो आएगी, वो भी इससे बहुत ज़्यादा बेटर है। हाँ, वो इससे डबल प्राइस के हैं, बट ये वेस्ट ऑफ मनी है। CMF की तरफ जाओ या तो मोटो बड्स की तरफ जाओ या किसी और के लिए। मैं इस वीडियो को ज़्यादा लंबा खींच भी नहीं रहा क्योंकि ये बड्स हैं ही नहीं लेने लायक। तो अगर तुम लोग इनको यूज़ कर रहे हो तो बता सकते हो कमेंट सेक्शन में कि क्या तुम्हें ये डिस्टॉर्शन वाली फील आती है। एंड ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेरे यूनिट में ये था, मैंने ब्लिंकिट में रिप्लेसमेंट डाली, उसके बाद भी सेम ही हुआ, जो अगली बार आए उनमें भी सेम प्रॉब्लम थी, फिर मैंने रिटर्न ही कर दिया इनको। बाकी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ऐसे मैं जो हाइप्ड प्रोडक्ट्स होते हैं उनमें बता देता हूँ तुम लोगों को कि ये पैसे मिले हुई हाइप है बस यूट्यूबर्स को, एंड रियलिटी में प्रोडक्ट के अंदर कोई दम नहीं है। तो इस काम के लिए सब्सक्राइब कर लेना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सी यू अगेन एंड बाय।